चला चला गए हैं आप लोग नमाज पढ़ने के लिए, और हम लोग थोड़ा करीब जाने के लिए जा रहे हैं, कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखो सुभान अल्लाह, मस्जिदुल हरम में जो है, कल हम लोग आए थे तो दूसरी रोड पे गए थे। ये भी क्लॉक टावर के अंदर है, इधर ब्रिज है और ये क्लॉक टावर है। तो आज जो है इन लोग रूट चेंज कर दिए कि आज भीड़ बहुत ही ज्यादा है। अगली बार भीड़ ज्यादा है ना, भीड़ बहुत है। हम लोग 2 टनल पैदल चल के आए हैं पैदल, और आप लोग पीछे भी देख सकते हैं इधर आगे।